उलाद के लिए नमाज हाजत का तरीका रकूक और सजदा में तस्वीर के बाद वायर करें। उलाद के लिए नमाज और सबर से मदद हो अगर किसी के यहाँ उलाद ना होती हो तो उसे चाहिए कि दुम्हे की नमाज के बाद तन्हाई में बाग हालत में दो रगत नमाज हाजत पढ़े नमाज पढ़ने का तरीका दुरान नमाज जब रुकू में जाए तो तस्वीर सुबहान रबी लसीम पढ़ने के बाद इंतहाई रकत वाला के साथ गड़गड़ा कर अल्लाह से के लिए दुआ करें यह दुआ अपनी तो जुबान पंजाबी उर्दू या जो भी वो जुबान बोलता है उसमें वो कर सकता है और इसी तरह सजदे में तस्वीर सुबहान रबिया आला के बाद सर सजदे में रखे हुए ही खूब गड़बड़ा कर रो रो कर अल्लाह से अल्लाह के लिए दुआ करें नोट ये अमल दोनों में बीवी करें और नमाज मुकम्मल होने के बाद तस्वीर करें एक सौ ग्यारह मरतबा या मश पढ़े और फिर इंतहा रकत और तो हाजसी के साथ अपना सर सजदे में रखकर अल्लाह तला की बारगाह में मुराद के लिए दुआ मांगे इन शाह जल्द ही मुराद भर आएगी और अल्लाह तला नेक और साल उल से नवाजेगी अगर मुराद पूरी होने की उम्मीद पैदा हो जाए तो इस अमल के तरक ना करें बल्कि जारी रखें इस अमल को जारी रखना चाहिए नमाज पंजगाना का इतमाम जारी रखें और अगर पूरी नमाज नहीं पढ़ सकता तो फर्द नमाज पढ़ता रहे यानी नमाज में फर्द रगत उलाद के साथ साथ उसकी ज़िंदगी की तमाम मुश्किल इन शल हो जाएंगी और ऐसा सहारा मिल जाएगा जो कभी भी टूटने वाला नहीं इस सहारे को तमाम थाम के रखे इस सहारे को थाम के रखे और वो सहारा है अल्लाह का सहारा और अल्लाह के साथ बात करने का तरीका है नमाज़ अल्लाह ताली आपको सारे उलाद से नवाजे आमीन या रब